आज हमारे पास डेटा रिकवरी के लिए एक सीगेट एक्सटर्नल 40 बिट ड्राइव आया था। वीडियोग्राफर का ड्राइव था। एक कस्टमर का प्रॉब्लम था, ड्राइव नीचे गिरा। सडनली नीचे गिरने के बाद कस्टमर जब पावर दिए तो स्पिन हो रहा था, साउंड भी आ रहा था, डेटा शो नहीं कर रहा था। कस्टमर हैदराबाद ऑफिस से विजिट करे, हम लोग इसको पावर दिए, सॉफ्टवेयर पे लगे। पावर देने के बाद हेड डैमेज बताया, फिर नॉर्मल मोड में आ गया, कैपेसिटी शो कराए। तो हम लोग क्या करें, इसका एक हेड बंद कर दिया। जो हेड डैमेज था टोटल 10 हेड से एक हेड बंद करके 9 हेड से हम लोग इसका रिकवरी कर रहे हैं। देखिए भी ट्रांसलेटर फर्मवेयर रिपेयर कर रहे हैं। इसका ट्रांसलेटर फर्मवेयर रिपेयर करने के बाद इसका पासवर्ड था, इस पर रिमूव करके देन इसका सेटर्स चेक करें। सेटर्स सोके थे, सेटर्स सोके रहने के बाद ही इसका रिकवरी स्टार्ट कर सकते हैं। तो देखिए सेटर्स सोके होने के बाद अभी हेड मैप ले रहे हैं। हेड मैप लेने के बाद आप देख सकते हैं, हेड मैप कंप्लीट होने के बाद हम लोग डेटा टास्क में गए, डेटा चेक करें, इंपॉर्टेंट डेटा जो भी था सेलेक्ट करें, फोटोज़ वीडियो सेलेक्ट करने के बाद रिकवरी स्टार्ट कर दिया। अगर आपका भी कभी ऐसा प्रॉब्लम है, ड्राइव में क्लिकिंग साउंड आ रहा है, डिटेक्शन नहीं है या ड्राइव नीचे गिरा है, आप ग्रिड्स डेटा रिकवरी विजिट करें, रिकवरी हो जाए।